हेलो गाइस, वेलकम टू न्यू ब्लॉग। गाइस आपको दिखाएंगे हम अलमारी बना के। और अलमारी बनाने का हमें आज काम मिला है। और जो सिर्फ अलमारी होती है लोहे की, उसको लकड़ी में किस तरीके से बनाते हैं गाइस आपको दिखाते हैं। और गाइस अलमारी आपको पसंद आए प्लीज़ लाइक शेयर एंड कमेंट करें। गाइस यह है अलमारी का माल और यह है पट्टी मशीन हमारी। तो शुरू करते हैं, वीडियो को लास्ट तक देखना अलमारी कैसे बनती है।